लो ये मिस्त्री अंसर साहब कर रहे हैं टैपट, और आज इनका मेथड हम इनसे ही पूछेंगे कि ये कैसे टैपट करते हैं और कौन सी गेज इस्तेमाल करते हैं। ये रूसी बलारस 510 है जी, ट्रैक्टर है जी 7 मॉडल। तो ये बताएंगे आज टैपट करके हमें भी टैपट कैसे करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ जी उस्ताद जी, क्या हाल है? अच्छा उस्ताद जी, 510 के टैपट कर रहे हैं आप, तो आज अपना मेथड शेयर करेंगे हमसे कि आप किस कुलिये से टैपट करते हैं। ठीक है, तो ये जी मिस्त्री अंसर साहब है, आप देख रहे हैं इनको, माशाल्लाह बहुत तजर्बा है इनका इस मामले में। तुसी पंजाबी च गल करो, मज़ा आवे। हाँ जेड़ा गरम वाल है ओनु 14 लिखे ना, ठीक हो गया जी। ते जेड़ा ठंडा वाल है ओनु 12 लिखे ना, ठीक आ 14 चाबी का पेच का। अच्छा, ये इनका कहना है कि जो इसका एग्जॉस्ट वाल है उसको करना है 14 गेज से, और जो इनका इनटेक है वो ठंडा वाल जी कितने करना है? 12 गेज से करना है जी। ये इनका एक्यूरेट जी मेथड है और ये कर रहे हैं, और हम आपको दिखाते हैं कि टैपट करने का तरीका कैसा। और इनका जो पिस्टन को टॉप पे रखने का वो भी यही तरीका है कि ये एक हाथ से टैपट करेंगे, दोबारा इंजन नहीं फेरना पड़ेगा। ये बहुत इनका एक जो बेहतरीन मेथड है कि बार बार इंजन नहीं फेरना पड़ता। तो आप देख रहे हैं कि उनका टैपट करने का तरीका। आप बहुत से क्वेश्चन पूछते रहते हैं मेरे से वीडियो पे, मैं इंशाल्लाह उनकी एक डेली वीडियो, मेरा प्रोग्राम बन रहा है कि आपको एक हफ़्ते बाद पूरे कमेंट्स का जवाब दिया करूं डेली। फिर या किसी को रिप्लाई करना, वो आधी बात की समझ आती है, आधी की नहीं आती। और इंशाल्लाह जितने भी कमेंट्स मुझे आते हैं, आप ये ना कहना कि हम उसको रिप्लाई नहीं करते, रिप्लाई ज़रूर करेंगे, लेकिन इंशाल्लाह वो मैं प्रोग्राम बना रहा हूँ कि एक वीडियो हफ्ते बाद जुमे वाले दिन हम किया करेंगे, जिस पे आपके तमाम कमेंट्स की रिप्लाई किया करेंगे, और इंशाल्लाह आपको जो आप पूछेंगे वो बताएंगे। और आज के बाद मिस्त्री अंसर साहब हमें जो है वो बताया करेंगे, और मैं आपको इनकी वीडियो पे शेयर किया करूँगा। तो देखते रहें जी, ये टैपट हो रहे हैं। इंजन फेरने का कोई फायदा ही नहीं। अच्छा, बस एक बार इंजन फेरा और काम हो गया जी। यार, ये कमाल है यार। 1 नंबर तो 2 नंबर वाल दबा के। अच्छा, ये इनका कहना है कि ये 2 वाल आप चेक कर रहे हैं, 1 नंबर पिस्टन का जो 2 नंबर वाल है वो, और 2 नंबर पिस्टन का भी 2 नंबर वाल, ये दोनों को दबा देना है, प्रेस कर देना है, और बाकी सारे टैपट कर देने हैं। खुल जाए। ठीक है, बीच का हल्का जो खुल जाए। ठीक है। तो ये कहते हैं ये पूरा 4 सिलेंडर के वाल जो है टॉप पे आ जाते हैं। आप इन सारों को एक दफ़ा कर सकते हैं। तो ये जो मेथड है जी बड़ा कमाल का है, तो आप भी देख सकते हैं और तजर्बा करना ये करके कि कैसे होता है। मैंने किया हुआ है, वैसे मैं आपसे जो शेयर कर रहा हूँ इनका ये मेथड मैंने किया, तजर्बा बहुत अच्छा है, आप भी करके देख लेना। 1 नंबर जो है वो आप रेडिएटर की तरफ से जो पहला नंबर है, इसका दूसरा नंबर वाल जो है ये वाला, और 2 नंबर का जो ये वाल है, 2 नंबर का भी 2 नंबर वाल, 2 नंबर का 1 नंबर वाल, सॉरी 2 नंबर का 1 नंबर वाल जो है ये आपने प्रेस करने हैं। तो बाकी जो है सारे टैपट वो इनके जो है वो एक हाथ पे कर सकते हैं, दूसरे हाथ पे आपने एक दफ़ा इंजन फेरना है और वो 2 ऊपर आ जाएंगे, उनको कर देना है। ये मेथड वैसे मैं 85 का शेयर कर चुका हूँ, लेकिन आज जो है वो मिस्त्री अंसर साहब खुद कर रहे हैं। तो बहुत मज़े वाली बात है जी, हमको बता रहे हैं, ये बहुत नॉलेज है माशाल्लाह इनका मैकेनिकल में। और आइंदा जो है ये वीडियो में शामिल हुआ करेंगे और इनसे हम पूछा करेंगे। तो ये जो छोटी छोटी टिप्स होती हैं आपसे शेयर करते रहते हैं हम, इनको शेयर किया करें यार दोस्तों के साथ। ये नॉलेज वाली बात है, फजूल वीडियो एंटरटेन वाली तो है नहीं है कि आप करें या ना करें, इनको किया करें यार दोस्तों के साथ शेयर, किसी के काम आ जाती है। ठीक है, एक दफ़ा इंजन फेरा है, 1 बाई 1 इंजन फेर के नहीं करते वो। तो ये इनका बड़ा बेहतरीन मेथड है। रूसी 510 7 मॉडल ट्रैक्टर है, बहुत सोहना ट्रैक्टर है यार। आप देख रहे हैं ये सारा ट्रैक्टर, इनकी पहले भी वीडियो एक आई हुई है मेरा ख्याल है, और इसका काम काफ़ी है। जो करेंगे आपसे शेयर भी करते रहेंगे। तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, नए आए तो सब्सक्राइब करें चैनल को। ये जी उन्होंने एक हाथ से सारे टैपट कर दिए हैं, आप चेक कर सकते हैं अगर वीडियो में क्लियर आपको नज़र आ रहा है। अब ये दोनों वाल जो हैं वो ऊपर आ जाएंगे, इन दोनों वाल के कर देंगे तो टैपट हो गए बस। क्योंकि बाज़ दोस्त जो है वो करते हैं जी, एक पिस्टन के टॉप पे ला के उनके कर दिए, फिर दूसरे को टॉप पे लाया उनके कर दिए,
भाई इनका मेथड बहुत मज़ेदार है यार, एक दफ़ा ही कर लें तो बस फिकर लै गया, फिर ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਰਨ ਦੀ। ਅੱਛਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਜੀ ਟੈਬਲੇਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਟਰੈਕਟਰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ? कुछ भी नहीं, ट्रैक्टर खुला चलेगा, आज़ाद चलेगा, ठीक हो गया, हीट नहीं होगा। ठीक है, ट्रैक्टर हीट भी नहीं होगा और खुल के चलेगा। सही सही सही। और ये तरीकाकार सारे ट्रैक्टरों पर अप्लाई किया जा सकता कि सिर्फ इन्हें रूसी ते जी? नहीं, 85 से 3 4 सिलेंडर कोई भी है 4 सिलेंडर कोई भी। ਉਹਦੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ये तरीका अप्लाई कर सकते हो। ठीक है जी, आप कभी 3 सिलेंडर का काम करेंगे वो भी इंशाल्लाह इनसे हम टैबलेट करवाएंगे और ये आपको बताएंगे। माशाल्लाह बहुत एक्सपीरियंस है इनका, तो आइंदा वीडियो में इंशाल्लाह हम इनकी खिदमत लेंगे और जो इनके पास एक्सपीरियंस है वो भी इंशाल्लाह आपसे शेयर करते रहेंगे। एक नंबर नाल ये वाल बंद हो गया। 1 नंबर ऊपर आ गया है। जी। लो जी 1 नंबर टॉप पे आ गया। अब 1 नंबर का 2 नंबर वाल। 1 नंबर बंद हो गया। अच्छा ठीक हो गया, 1 नंबर जी प्रेस हो गया है वाल। तो अब ये दूसरा टैबलेट करने जा रहे हैं। ये देख लें जी, ये दोनों आज़ाद हो गए वाल, ये वाले यही दबाने हैं आपने पहले और सारे टैबलेट कर देने। 1 मिनट ज़रा, ये देख रहे हैं आप, ये वाला और ये वाला, ये दोनों दबा के पूरे सारे टैबलेट कर देने हैं और बाद में इंजन फेर के इन दोनों को ऊपर ला के इन दोनों के टैबलेट कर देने, तो आपके टैबलेट हो जाते हैं। अक्सर ये अनजान आदमी कोई भी कर सकता है, ठीक है, जिनको नहीं भी इल्म वो भी कर सकते हैं। ड्राइवर हज़रात अगर थोड़ी सी कोशिश करें तो ये इतना बड़ा मसला नहीं है वैसे, क्योंकि वो जो अब हम करते हैं 1 बाई 1 उन पे बहुत प्रॉब्लम आती है। तो ये जो मिस्त्री अंसर साहब का मेथड है जी, मैं तो इसको मान गया हूँ और मुझे तो अच्छा लगा। आप भी कमेंट्स में बताएं कि ये ठीक है। ठीक है, आप चेक कर लें। ये इनटेक का 14 नंबर पे करते हैं जी एग्ज़ास्ट का, और इनटेक का जो है वो 12 नंबर पे करते हैं। ये इनका मेथड है जी। टैबलेट हो गए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें लाइक कर दें। नए दोस्त जो आए हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लें। लो ये टैबलेट हो गए, मेथड हमने आपको चेक करवा दिया है, तो इस मेथड पे आप कर सकते हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।